हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आई होप आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे और अपनी तैयारी मन लगा के कर रहे होंगे। दोस्तों आज दिनांक 6 फरवरी 2024 को उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग यानी कि यूपी ट्रिपल एस सी ने एक नई नोटिस जारी की है। जी हाँ दोस्तों, जूनियर असिस्टेंट यानी कि कनिष्ठ सहायक भर्ती 2022 वाले अभ्यर्थियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। उनका जो रिजल्ट है वो यहाँ पर जारी कर दिया गया है। जैसा कि आपको पता है 1262 पदों के लिए भर्ती प्रक्रिया चालू थी। पिट 2021 के आधार पर आने वाली ये भर्ती थी। इसका जो रिटन एग्जाम था वो 27 अगस्त को हुआ था और आज 6 फरवरी को 1262 पदों के सापेक्ष करीब 15,174 अभ्यर्थियों का जो परिणाम है वो यहाँ पे जारी कर दिया गया है। टाइपिंग के लिए 15,174 अभ्यर्थियों को योग्य पाया गया है और उनका रिजल्ट भी यहाँ पर जारी हो चुका है। कट ऑफ की अगर हम बात करें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जनरल का, ओबीसी का और ईडब्ल्यूएस का, इन तीनों का कट ऑफ सेम गया है जो कि 48.25 यानी 48.25 गया है। वहीं पे अगर एससी की कट ऑफ की बात करें तो 44.25 है और अनुसूचित जनजाति की कट ऑफ बात करें तो ये है 40.50। ठीक है दोस्तों, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये नोटिस का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप ये कट ऑफ डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी ऑफिशियल जो यूपी ट्रिपल एस सी की वेबसाइट है उस पर जा करके आप अपना एलिजिबिलिटी देख सकते हैं कि आप एग्ज़ाम में, मुख्य परीक्षा में पास हुए हैं या नहीं, यानी आप टाइपिंग के लिए एलिजिबल हैं या नहीं। अगर आप टाइपिंग के लिए एलिजिबल हैं दोस्तों, मेरी सलाह यही है कि आप टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए। टाइपिंग स्टार्ट कर दीजिए क्योंकि बिल्कुल आपकी टाइपिंग होने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा, क्योंकि आपको पता होगा कि आपकी भर्ती प्रक्रिया वो चालू है, तो आचार संहिता का भी इस पर कोई असर नहीं पड़ेगा। ठीक है, तो बिल्कुल भर्ती प्रक्रिया आपकी चालू है और रिजल्ट आपका जारी हो चुका है, तो टाइपिंग भी आपको बहुत जल्द देखने को मिलेगी, क्योंकि इसमें हिंदी टाइपिंग भी आपको करनी होती है। इंग्लिश टाइपिंग थोड़ी आसान होती है, लेकिन हिंदी टाइपिंग के लिए आपको अच्छी खासी प्रैक्टिस की भी ज़रूरत पड़ती है, जिससे कि आपकी अच्छी स्पीड एक्यूरेसी के साथ निकल सके। तो टाइपिंग आप लोग स्टार्ट कर दिए। जो भी लोग मुख्य परीक्षा में सफल हुए हैं उनको हमारी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएँ हैं और हमारी यही मंशा रहेगी कि आप जो है फाइनल मेरिट में भी अपना स्थान बना पाएँ। जाते जाते इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा और जितना हो सके इसको शेयर कर दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए धन्यवाद।